देखो ये क्यूट सी दिखने वाली बच्ची रेलवे स्टेशन पर खो गई थी और जब पुलिस वालों ने इसके पेरेंट्स का नाम पूछा तो इसने अपनी मम्मी का नाम प्रीति शर्मा और पिता का नाम मयंक शर्मा बताया। ये बहादुर लड़की बिल्कुल भी घबराई नहीं और पुलिस वालों के सभी जवाबों का सही आंसर दिया। इससे ये बच्ची वापस उनके घर पहुंच गई है और पुलिस वालों ने इसके साथ बहुत ही अच्छा व्यवहार किया और बहुत ही सॉफ्टली पेश आए। तो अपने बच्चों को ये जरूर सिखाओ, अपने मम्मी पापा के नाम के साथ साथ उनके स्कूल का नाम और लोकल एरिया का नाम उन्हें जरूर याद करवाओ। लाइक एंड सब्सक्राइब करने से अगली न्यूज़ जरूर तुम्हें पता चल जाएगी।